माँ वो बाप कि जिन्होंने इतना प्यार और मोहब्बत से हमें पाला और हमारी मोहब्बत उनके साथ ज़ीरो है हज़रत जी दुनिया की जितना भी ताकतें हैं जितना भी हस्तियां हैं उनकी मोहब्बत को अगर आप तो ना तो माँ और बाप की मोहब्बत सबसे नौ महीने ज़्यादा निकलती है क्योंकि जब हम इस दुनिया में आए तब लोगों ने हमसे मोहब्बत करना शुरू की लेकिन माँ और बाप की मोहब्बत हमारे साथ तो तब से शुरू होगी जब हम एक लाइन बन के जाहिर हुए थे कि आप उम्मीद से हैं माँ और बाप की मोहब्बत तो तब से है साहब आज हमारे माँ बाप हमारी बात नहीं समझते आज हर नौजवान बच्चा ये कहता है कि अब्बा आपको नहीं पता अम्मा आपको नहीं पता बदतमीज़ी करते हैं आगे से यार उनको नहीं पता किसी बात का वो तो हमारी ज़ुबान तब समझ जाया करते थे जब हमें बोलना नहीं आता था जब सिर्फ हमें रोना आता था हमारे रोने पर हमारे वालदान को पता चल जाता था कि ये अब खाना मांग रहा है ये अब पानी मांग रहा है ये अब दूध मांग रहा है या जिसम के किसी हिस्से में तकलीफ़ है तो आज तुझे ज़ुबान क्या लगी आज तो दो हर्फ क्या बोलने लग गए आज तुझे माँ बाप बेवकूफ़ नजर आने लग गए यार तो पीरों के दरबारों पर भी बड़ी अक़दत के साथ जाता है कभी इस अक़ीदत के साथ माँ बाप के पास गया कभी कोई रात अपने माँ बाप के नाम की है कभी अपने माँ बाप को प्यार और मोहब्बत से ये बोला कि अम्मा मैं तुझसे प्यार करता हूँ अम्मा मेरा तेरे सिवा कोई नहीं है अम्मा तेरे बगैर मैं मर जाऊँगा कभी हमने ये लफ्ज़ अपने माँ बाप को बोले नहीं मुझे तमाशा लगा हुआ है जी माँ बाप को पूछते नहीं हैं और जब माँ बाप दुनिया से चले जाए तो फिर हज़रत जी दहाड़े मार मार के रोएंगे, दीवारों को टकरे मारेंगे अब क्या फ़ायदा जब थे तब तो तुमने पूछा नहीं मरने के बाद माँ माँ बाप के लिए ऐसे रो रहा है ऐसे रो रहा है कि पत्नी अब इसने कबर उखेड़ देनी है तो जीते जीते तो तुमने उनकी कदर ही नहीं की जीते जी तूने उनसे एक एक निवाला तक नहीं पूछा कि अब्बा तूने खाना खाया अम्मा तूने खाना खाया अम्मा कोई परेशानी तो नहीं एक बच्चा ना हज़ूर पागल सलातम के पास शिकायत लेकर गया जाकर कहने लगा कि या यारसोल्ला मेरा बाप जो है ना मेरे कमाए हुए पैसों को फजूल खर्चे करता है उड़ाता है मतलब इन वरासत से मुझे कुछ नहीं दिया मैंने खुद कमाया मैंने खुद इकट्ठा किया लेकिन मेरा बाप जो है ना मेरे पैसों से फजूल ख़र्चियाँ करता है क्या मैं उनको पैसा देना बंद कर दूँ तो हज़ूर पागल सलात वसलाम ने फरमाया कि ए बच्चे तू और तेरा माल सारा का सारा तेरे बाप का है वो जो मर्ज़ी करे वो जैसे मर्जी करे तेरा हक नहीं बनता और ना ही तुझे ये हक पहुंचता है कि तो अपने बाप से पूछ के अब्बा मैंने पैसे दिए कहाँ हैं तुझे ऐसे नहीं आका करीम रही सलाम ने फरमा दिया कि रिदा लाही फ़िरदाद के अल्लाह की रजा भी जो है ना वो वालद की रजा में है अगर वालिद नाराज़ है तो मक्के जा तो मदीने जा तो जिधर जाने जा कोई फ़ायदा नहीं है जितना मर्जी बड़ा तो आबिद बन जाहिद बन जा मुद्द की परहेजगार बन जा अगर माँ बाप नाराज़ है ना साहिब तो कोई फ़ायदा नहीं मक्के का, फायदा नहीं जाने का कोई फ़ायदा नहीं मदीने जाने का कोई तो फ़ायदा नहीं मजार पर जाने का घर में जो सबसे बड़े हमारे पीर बैठे हुए हैं जो मुर्शिद बैठे हुए हैं उनकी खिदमत करें उनको टाइम दें